बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? अल्लाह ताला ने हमेशा हमें खैर व आफ़ियत के साथ और मोहब्बत ही के साथ रखा है। बेशक आज मैं आपके साथ ज़ैतून का तेल है। यहाँ मैंने ये ज़ैतून का तेल ले लिया था। ये 1 टेबल स्पून ज़ैतून का तेल है और यहाँ पर ये 150 ग्राम जो है ये किशमिश है। ये किशमिश बस मैंने इसमें मैं आपको बता रही हूँ कि ये जिस तरह आजकल वेदर चेंज हो रहा है, चेस्ट प्रॉब्लम हो जाती है, गले का प्रॉब्लम हो जाता है, तो जितनी भी पुरानी से पुरानी भी आपकी खांसी होगी ना वो इंशाल्लाह ताला ठीक हो जाएगी। तो आपने लोगों ने ना ये इस्तेमाल करना है। बिस्मिल्लाह रखना, बस ये लाइट सा, कोई ज़्यादा नहीं, हमने इसको नहीं करना है, इसको फ्राई नहीं करना है बहुत ज़्यादा। और ये इसके लिए आपने ये करना है कि जब आप रात को सोने लगे ना तो उस टाइम इसमें से आपने सिर्फ 7 दाने लेने हैं। हल्का हल्का से जब ये फूल जाएगी, अभी बस ये फूलती है, बस ये इसके कोई ज़्यादा काम इसमें नहीं है, लाइट सी देखिएगा जैसे ये फूलना शुरू हो गई है। तो आपने क्या करना है, रात को सोने से पहले आपने इसमें से 7 दाने लेने हैं और उसको रात को सोते हुए आपने ले लेना है। उसके बाद आपने पूरी रात बस ये काम करना है कि आपने पूरी रात ना पानी नहीं पीना। इंशाल्लाह ताला आप देखिएगा जितनी भी पुराने से पुराना प्रॉब्लम भी हो जाता है, चेस्ट प्रॉब्लम होता है, सांस फूल रहा होता है, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त ये रेसिपी है। बस यहाँ मैं फ्लेम ऑफ कर रही हूँ, बस हमें इतना ही इसको काम था, इससे ज़्यादा इसको नहीं लेना था। और ये आपने भी बस पानी नहीं पीना पूरी रात। इंशाल्लाह ताला आप देखिएगा कि आपकी हेल्थ कितनी अच्छी हो जाएगी। अब मैं डिश आउट करके आपसे मिलती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैतून का तेल आपकी हेल्थ के लिए बहुत बेहतरीन है। ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला ने बेतहाशा नेमतें दी हैं। बस आपने इसके 7 दाने लेने हैं और रात को आपने सोने से पहले आपने इसको लेना है। बड़ों को बच्चों को इक्वल आपने इस्तेमाल कराना है। और इंशाल्लाह ताला आप देखिएगा कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, ख़ास तौर पे जो चेस्ट प्रॉब्लम हो जाती है, वो बेहतरीन आपकी इंशाल्लाह ताला आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये रेडी है, कोई ज़्यादा काम नहीं है। बस अपने घरों में आप लोग ये चीज़ें रखा करें। और ज़ैतून तो आपको पता है, फिर ज़ैतून तो अल्लाह ताला ने इसके लिए तो फजीलत ही बहुत बयान की है। वतीनी व ज़ैतूनी, पूरा माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने इसके ऊपर एक सूरत उतार दी है, इतना इसको पसंद फरमाया है। अगली वीडियो तक इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद ज़िंदगी दे, मुझे भी सेहत दे, और हम लोग जितनी भी ज़िंदगी है अल्लाह ताला आप बस हमें सेहत वाली ही ज़िंदगी अता फरमा दीजिएगा। आमीन सुम्मा आमीन। अगली वीडियो तक इजाज़त चाहूँगी, बशर्ते ज़िंदगी। फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।